ड्रिंक आपके कफ, कोल्ड और फीवर को कर देगा छूमंतर। हाँ जी, ये हल्दी का दूध ना समझे। ये एक ऐसा ड्रिंक है जिसमें 9 चीज़ें एडेड हैं, एंटी माइक्रोबियल चीज़ें। जैसे सर्दी खांसी फीवर होता है उसमें हम एंटीबायोटिक्स ले लेते हैं, तो एंटीबायोटिक्स नहीं लेनी है, ये एंटीबायोटिक ड्रिंक लेना है। इसमें जो है वो है शहद, इसमें है हल्दी, कच्ची हल्दी और काली मिर्च। पानी लेना है, एप्पल साइडर विनेगर आपने ऐड करना है, और अदरक इसमें लेनी है, और ऑलिव ऑयल। इन सबको मिला के मिक्सी में बस पीस के रख देना है, और इसको फ्रिज में बना के रख दीजिए। और ये जब हल्का सा कफ कोल्ड आपको फील होता है उसी दिन रात में 30 ml आप लीजिए। आप देखिए आपका ये कितनी जल्दी छूमंतर कर देगा। और इसको बना के आप फ्रिज में रख दो, सालों साल रखेंगे, ख़राब नहीं होगा, इसके बैक्टीरियाज बढ़ जाएंगे। थैंक यू।